जो सच्चा आशिक रसूल होगा वो इस वीडियो को देखकर इग्नोर कर ही नहीं सकता है, क्योंकि ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का प्यारा सा खूबसूरत घर। और जब यहाँ पर बारिश होती है कुछ इस तरीके से इस खाने काबा के ऊपर बारिश का पानी इकट्ठा होकर फिर इस तरीके से नीचे उतरता है। अगर यहाँ पर हर मोमिन की जाने की ख्वाहिश होती है, इरादे लाख बनते हैं पर टूट जाते हैं, मदीना शरीफ वहीं जाते हैं जिन्हें मेरे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बुलाते हैं। अगर आपका दिल गवाए थे तो वीडियो को आगे शेयर भी कर देना मेरे भाई।